अस्सलाम वालेकुम। आप लोग सब कैसे हैं? मैं तो ठीक हूँ। आज मैं कितना दिन बाद ये वीडियो बना रही हूँ। देखो ये मेरे पास अदरक है। आज मैं खांसी के लिए ये खांसी का दवाई बना रही हूँ। तो यह देखो मेरे पास अदरक है, ये है गुड़ और ये है अजवाइन। अभी इसको मैं धो के इसके मैं ग्रेट करके इसका रस निकालूंगा। रस निकाल के तब दिखाऊंगी किस तरह इसको पकाते हैं। पका के तब इसको सुबह और शाम एक बच्चे लोगों के लिए टीस्पून है और बड़ा अडल्ट के लिए बड़ा स्पून है, टेबल स्पून। एक सबरे एक शाम में कितना दिन का भी खांसी रहता है वो एकदम जड़ से खलास हो जाएगा। अभी मैं अब बनाऊंगी तो दिखाती हूँ किस इस तरह इसको ग्रेट करना है। ग्रेट करने के बाद में तो फिर इसका मैं रस निकालूंगी, तब मैं बनाऊंगी तो दिखाती हूँ किस तरह रहता है। इसको मैं भी रेडी करके तब उतारती हूँ। यहाँ देखो इस तरह मैंने इसको ग्रेट कर लिया है ग्रेटर में। अब इसका मैं जूस निकालूंगी तो दिखाती हूँ किस तरह बनाते हैं। ये अजवाइन है तो इसमें ये खोलने लगेगा तो मैं इसमें डालूंगी और हल्दी डालूंगी, पीवा हल्दी फिजी का। इसको मैं पका के ये जब खोलने लगेगा इसको ऑफ कर दूंगी। ऑफ करने के बाद में ठंडा कर लो, तब एक कंटेनर में भर के रख लो। ये देखो मैं इसको स्टोव डाल के बॉईल करने लगी हूँ। अब इसमें ये बॉईल होने लगेगा तब मैं इसमें डालूंगी गुड़। ये गरम हो गया है। अब मैं इसमें डालती हूँ ये पूरा ये गुड़ डाल देती हूँ। अब ये गलने लगेगा इसके साथ में। अभी गलने लगेगा, अभी गरम होएगा तो ये गलने लगेगा। अब देखो ये गुड़ गलने लगा है। अब इसमें मैं इतना से अजवाइन डालती हूँ। से अजवाइन डालती हूँ। देखो गुड़ भी गलने लगा है। इसके बाद में हम इसमें अभी हल्दी डालती हूँ। ये देखो मैं इसमें हल्दी डाल देती हूँ इतना। अब यहाँ देखो, अब इसको गुड़ जब गल जाएगा तो इसके मतलब है पक जाएगा। ये देखो कितना सुंदर से ये हो गया। अब इसको ठंड करके बोतल में भर लो। ये खांसी के लिए है ये। इसको ठंड कर लो। ठंड करने के बाद में बोतल में भर के रख लो। कितना दिन के भी खांसी रहेगा वो अच्छा हो जाएगा। ये देखो खांसी का दवाई हो गया है ये। देखो लास्ट स्टेज इस तरह रहता है। बोतल में भर के रख लो। एक हफ्ता, एक महीना, 6 महीना इसको खाओ। अच्छा, अल्लाह हाफिज़। सब्सक्राइब करना भूलना नहीं।